अगर आपको भी लगता है कि हिचकी किसी के याद करने पर आती है, तो ऐसा नहीं है। हिचकी आपके शरीर में मौजूद डायफ्राम के सिकुड़ने से आती है। डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होकर आपको सांस लेने में हेल्प करता है। डायफ्राम के नीचे वोकल कॉर्ड की मसल ग्लोटिस भी खुलती और बंद होती है। यानी कि डायफ्राम, लंग्स और ग्लोटिस मसल तीनों एक साथ काम करते हैं। लेकिन कभी कभी डायफ्राम सही से कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स नहीं कर पाता है, क्योंकि कभी कभी जल्दी जल्दी खाना खाने से या ज़्यादा कार्बोनेटेड ड्रिंक्स पीने से डायफ्राम के नीचे मौजूद स्टमक फूल जाता है, जिस वजह से डायफ्राम को सही से काम करने का स्पेस नहीं मिल पाता। ग्लोटिस मसल और डायफ्राम एक साथ काम ना करने की वजह से ग्लोटिस मसल जल्दी जल्दी ओपन और क्लोज होने लगती है। जल्दी जल्दी ओपन और क्लोज होने की वजह से ऑक्सीजन सही से इनहेल नहीं होती। इसी वजह से हिचकी आने लगती है।